हाय फ्रेंड, कैसे हैं आप सभी। मुझे आशा है आप सभी अच्छे होंगे। आज का मेरा टॉपिक है खांसी के होने वाले उपचार। खांसी यूँ तो एक सामान्य बीमारी है, लेकिन यह तकलीफ बहुत देती है। इसलिए आप कुछ कारगर घरेलू उपाय भी आजमा सकते हैं। खांसी किसी भी समय हो सकती है। वैसे तो सर्दी, खांसी, सिर दर्द जैसी कुछ बीमारियां होती हैं जिनके इलाज के लिए हम चिकित्सक के पास जाते हैं, बचते हैं। खांसी की सामान्य होती है, पर स्कूल के कई काम नहीं कर सकता। खांसी किसी भी वजह से हो सकती है। बदलते मौसम, ठंडा गर्म या पी लेने या फिर धूल या किसी अन्य चीज से एलर्जी के कारण होता है। लवंग लवंग आप गर्म पानी में 10 लवंग खौला के उसको सिरवा के पीजिए। उसे तुरंत 5 मिनट के अंदर खांसी की समस्या से आराम मिलता है। दिन में मैक्सिमम हो सके तो 2 बार करनी चाहिए, अन्यथा 1 बार ही कर सकते हैं। अगर वीडियो आप सभी को पसंद आया हो